क्या आप बार बार होने वाले कफ या खांसी से परेशान हैं? तो ये आसान घरेलू उपाय आपको राहत दे सकते हैं। पहला उपाय, अदरक और शहद। ताज़ा अदरक का 1 चम्मच रस निकालें, उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम लें। इसे गुनगुने पानी के साथ भी लिया जा सकता है। दूसरा, सूखी अदरक और काली मिर्च। इनका पाउडर बनाकर थोड़ा शहद के साथ चाटने से कफ में आराम मिल सकता है। तीसरा, अदरक, काली मिर्च और लौंग का काढ़ा। इन्हें पानी में उबालकर पीने से गले को बहुत आराम मिलता है और कफ ढीला पड़ता है। कफ से बचने के लिए ठंडा पानी, दही और ज़्यादा खट्टी चीज़ें कुछ समय के लिए बंद करें। अगर कफ लंबे समय तक बना रहे या ज़्यादा बढ़े तो ये सारे उपाय करें। ऐसे ही आसान और असरदार घरेलू नुस्खों के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।